नमस्कार। प्रणाम। आज आपके साथ एक लंबे समय बाद जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ, परंतु इस बार का जो ये अवसर है या आप लोगों से जुड़ना है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है साहब। महत्वपूर्ण इसलिए भी कि वर्तमान आप सब लोग ट्विटर के माध्यम से, सोशल साइट्स और वेबसाइट या फेसबुक के माध्यम से या न्यूज़ के माध्यम से आप देखते हैं कि एक हम कैंपेन चला रहे हैं जिसका नाम है नो टू नॉइस। अब तक इस कैंपेन को आगे बढ़ाता आ रहा हूं और बढ़ाता रहूंगा। अब तक आपका साथ मिला और बहुत सारे लोगों ने इसमें अपना सहयोग दिया, साथ दिया। मगर इस बार आपके सामने आने का पीछे जो मकसद है या जो आने के पीछे कारण है, वो मात्र इतना कि जब तक इस जंग को, इस लड़ाई को, इस संघर्ष को मैं चलाता रहूंगा, दौड़ता रहूंगा, तब तक शायद मैं अकेला रहूं। परंतु जब लाखों, करोड़ों, हजारों हाथ इसमें जुड़ जाते हैं, तब ये सही मायने में आंदोलन में परिवर्तित होता है, संघर्ष में परिवर्तित होता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि यह कैंपेन मैं अपने लिए नहीं चला रहा, और न मैं चाहता हूं कि इस कैंपेन के पीछे मेरा कोई मकसद हो। मेरा मात्र इतना सा मकसद है, इतनी सी इच्छा है। जब भी मैं साधना करता था, या 2012 की बात आपसे शेयर कर रहा हूं, जिस आश्रम में मैं रहता हूं उस आश्रम के बाहर बड़ा प्रसिद्ध और प्राचीन मंदिर है। उस प्राचीन मंदिर में हजारों श्रद्धालु आते हैं, मगर जब वो श्रद्धालु आकर डीजे बजाते हैं तो अंदर बैठे लोगों का, खास करके बाबा का, जो हमारे गुरु भी हैं, कभी उनको घबराहट महसूस होती थी और कभी लगता था जैसे दिल का धड़कन बढ़ रहा है। यह शोर का प्रभाव है जो आपसे शेयर कर रहा हूं। शायद अभी इस प्रभाव को हम लोग समझ नहीं पा रहे। अभी मैं तुमसे जो बात कर रहा हूं, इसकी डिसेबिलिटी है 30। इसका जो पैमाना है वो 30 डिसेबल है। प्यार से बोल रहा हूं, आप लोग सुन पा रहे हैं। यही अगर मैं चिल्लाकर बोलूं तो भयानक लगूंगा, बुरा लगूंगा, और शायद बुरी चीज किसी को अच्छी नहीं लगती। तो ये यात्रा 2012 से हमने शुरू किया, और अभी इस यात्रा को एक चरम पर पहुंचाने का, इसके मंजिल तक पहुंचाने का, इसके मुकाम तक पहुंचाने का, क्योंकि जितना मैं जानता हूं कि साधना का अर्थ एकाग्रता है और स्वयं तक पहुंचना है। साधना में शोर नहीं होता, तो फिर साधना के नाम पर शोर क्यों, या धर्म के नाम पर शोर क्यों, या मजहब के नाम पर शोर क्यों? बाइबल में मैंने पढ़ा और कुछ अपनी जानकारी को डबल चेक करने के लिए एक चर्च के पादरी से पूछा कि क्या आपको लाउड स्पीकर का जरूरत पड़ता है? कहते नहीं। बोले मिती 6 में, बाइबल के अंदर मिती 6 में जीसस कहते हैं कि तू एकांत कमरे में मेरी साधना कर, मैं तुझको उसका फल खुले में दूंगा। अभी 2 दिन पहले हमारा बाबू भाई हैं जो इसी काम को कर रहे हैं, लाउड स्पीकर हटाना, ध्वनि प्रदूषण को कम करना। उनसे हमारा मिलना हुआ, उनसे हमने पूछा तो उन्होंने भी बड़ी एक महत्वपूर्ण बात कही कि ऊपर वाला कहता है कि तू मुझे जो कहना है सजदे में कह, और मैं तेरी आवाज जहां तक पहुंचाना चाहता हूं, जहां तक पहुंचाना चाहता हूं, पहुंचा दूंगा। और रही बात हम लोगों की, तो हम लोगों में तो कहा जाता है कि जितनी एकाग्रता में, जितनी शांति में
आप साधना करेंगे, आप खुद तक पहुंच पाएंगे। तो ये महत्वपूर्ण साधना और आध्यात्म को लेकर कुछ चर्चा आपसे करनी थी। इससे हटकर आते हैं सड़क पर। हम लोग हॉकिंग करते हैं, हॉर्न बजाते हैं। यह नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट का इस पर कोई गाइडलाइन नहीं है जनाब, मगर हम लोग फॉलो नहीं करते। कुछ आंकड़े आपके सामने रखता हूं। 80 डिसेबल से ज्यादा आवाज नुकसानदायक होती है और 15 मिनट तक 100 डिसेबल आवाज हम सुनते रहेंगे तो हमारे कान खराब हो सकते हैं। ऊंची आवाज से दिल की धड़कन बढ़ जाती है अगर जो हम कंटिन्यू सुनते हैं। और जब आप किसी कार के पीछे खड़े होकर हॉर्न बजाते हैं, आप जो लोग भी सुन रहे हो, मेरी करबद्ध प्रार्थना है, आपसे निवेदन कर रहा हूं कि प्रयास किया कीजिए कि हॉर्न का इस्तेमाल ना बराबर या बिल्कुल नहीं हो। जहां लगे आपको जरूरत हो या किसी की जान पर बनी हो तो समझ में आता है। बाहर कभी आप दुनिया में सब लोग जाते हो, बड़े विद्वान और बुद्धिमान लोग हो, वहां कोई हॉर्न बजाता है तो उसको आप शब्द समझते हैं, गाली समझते हैं। यहां हम लोग अपना अधिकार समझते हैं। मगर आप याद रखिए कि जिनको हम पानी पी पी करके कोसते हैं, उन लोगों ने एक नजीर पेश किया कि आप लोगों की कार का शीशा सफेद काला होता था, मगर आज सफेद होता है। कभी पहले राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा बंद कराया था। मैं खुद शिगनापुर जाकर के वहां के ट्रस्टियों से मिला और कहा कि आप महिला और पुरुष सबको दर्शन करने का समान अधिकार दें। उन लोगों ने माना मेरे आग्रह को। शनि शिगनापुर में सबके समान दर्शन हो सकते हैं। राजा राम मोहन राय सती प्रथा बंद करा सकते हैं, देवदासी प्रथा बंद हो सकती है, कार के काले शीशे सफेद हो सकते हैं। तो मैं कैसे ना मानूं कि गाड़ी की लाल बत्ती उतर सकती है तो हम लोगों की कार के, हम लोगों की तेज आवाज के हॉर्न बंद नहीं हो सकते। हम लोग तो बड़े बुद्धिमान और समझदार लोग हैं। कहते हैं कि हिंदुस्तान तो विश्व गुरु रहा है। सोचिए कि विश्व गुरु क्या हम लोग शोर में बन पाएंगे? और मैं आप लोगों को आग्रह करता हूं, किसी दिन शोर में खड़े होकर देखिएगा तो आप खुद को लॉस्ट पाएंगे। और जब आप एकाग्रता में होते हैं तब आप स्वयं के साथ होते हैं। आप पीछे से हॉर्न बजाते हैं, प्रेशर हॉर्न्स बजाते हैं, और जबकि इस हॉर्न पर पाबंदी है, कंपनियां बाजारों में बेच रही हैं, सरकार सुन नहीं रही। मगर कुछ दिनों पहले नितिन गडकरी जी से मिला था। उन्होंने कहा कि मैं इस पर जरूर एक्शन लूंगा। पर मेरा निवेदन अब आपसे है, क्या आप मेरा सपोर्ट नहीं करेंगे? क्या ये आपका आंदोलन नहीं है? क्या ये आपके लिए आंदोलन नहीं है? आज अगर जो कोई बात होती है तो हम लोग जाकर कह रहे हैं कि आप लाउड स्पीकर को ब्रिंग डाउन कीजिए, हटाइए, हॉर्न को बंद कीजिए। आप लोगों से आग्रह भी कर रहे हैं। आपको लगता है कि फ्यूचर में आने वाली पीढ़ियां इस तरह से आंदोलन करेंगी? हमें नहीं लगता। हमें लगता है कि वो घर चेंज कर लेंगे। मगर आप सोचिएगा कि हम लोग धर्म के नाम पर, मजहब के नाम पर, अपनी फ्रीडम के नाम पर कितना शोर मचा रहे हैं। हमें समझ नहीं आता। एक हमें याद है कि ऊपर वाले को मनाने के लिए क्या शोर जरूरी है? कभी सोचिएगा। मगर मैं फिर भी आपसे कहूंगा कि इस आंदोलन में आप मेरा सपोर्ट करें। और सपोर्ट करने के लिए यह नहीं कि आप सड़कों पर मेरे साथ उतरकर नारेबाजी करें, क्योंकि ये शोर नहीं, ये आंदोलन, ये जो क्रांति है, ये शोर मचाने वाली नहीं है। ये शांति के लिए क्रांति है कि हम लोग किस तरह से अपनी सड़कों से, अपने धार्मिक स्थानों से शोर कम किया जाए। और धर्म तो दिशा देता आया है। हिंदुस्तान का धर्म तो दुनिया को दिशा दिया है। शोर के नाम पर हम कैसे दिग्भ्रमित हो गए, यह बड़ा चिंतन का विषय है और चिंता का विषय है। मुझे लगता है कि आप सब भद्र पुरुष मेरी बातों को सुन रहे होंगे। आप सब लोग बुद्धिमान हैं, और कुछ जो धार्मिक लोग सुन रहे हैं, तो मैं हाथ जोड़कर प्रार्थना करता हूं कि कृपा कर इस आंदोलन में साथ दें। मात्र कुछ नहीं कि नो टू नॉइस टैग कर एक वीडियो अपना डालें, ताकि आपका संदेश पूरे हिंदुस्तान में सर्कुलेट हो। हैशटैग करें नो टू नॉइस, और इस आंदोलन में मेरे साथ जुड़ें, इस आंदोलन का हिस्सा बने, क्योंकि आंदोलन किसी एक से नहीं होता, अनेक से होता है।
मुझे याद है जेपी आंदोलन, अनेक आंदोलन हुए हैं। करपात्रे जी का आंदोलन था गोरक्षा के लिए। हम लोगों का आंदोलन है शांति के लिए, और मैं दिल से कहता हूं शायद आपके दिल तक पहुंचेगी। आप सोचिएगा, क्योंकि आपके घर में भी बच्चे हैं, जब वो पढ़ेंगे कोई शोर मचाएगा और वो पढ़ नहीं पाएंगे, आपको कितना अजीब लगेगा। किसी के घर में कोई बीमार होता है, दवा लेकर आराम करने को कहा जाता है, सोचिए कि ऊंची आवाज में वो सो पाएगा। सोचिए कि कहीं बच्चे का जन्म हुआ होता है, वो 1 सेकंड के लिए सोता है, और जैसे ही तेज लाउड स्पीकर या तेज कोई पटाखा या तेज कोई आवाज या तेज कोई भी चीज बजेगी, वो उठेगा। क्या उस महीने में हम लोग सही सिद्ध हो पाएंगे? सोचिए कि हम धर्म के नाम पर क्या कर रहे हैं। हम लोग तेज हॉर्न बजाते हैं, आगे गाड़ी में कोई वृद्ध व्यक्ति बैठा हो, उसके दिल की धड़कन बढ़ जाए। और बहुत सारे लोग आज अपने सुनने की शक्ति खो चुके हैं, शायद आपको मालूम नहीं है, क्योंकि ये वो स्लो पॉइजन है जो आहिस्ता आहिस्ता घुल रहा है। गांव में जाइए, किसी बच्चे से मिलिए। ये मैं नहीं कह रहा हूं, कल मैं एक डॉक्टर से मिला था जो कि गोल्ड मेडलिस्ट हैं, गंगाराम के डॉक्टर हैं, सर गंगाराम हॉस्पिटल के। आप उनसे जाकर मिल सकते हैं, पूछ सकते हैं। ईएनटी स्पेशलिस्ट हैं, गोल्ड मेडलिस्ट हैं। उन्होंने कहा कि गांव का जो 25 साल का बच्चा है और यहां जो स्थिति 25 साल के बच्चे की है वो 35 साल जैसी है। उसको सुनाई देना इतना कम हो चुका है क्योंकि शोर इतना है। क्या अब भी आपको लगता है कि आप इसमें एक कदम मेरे साथ नहीं चलेंगे? मेरा दिल कहता है कि आप चलेंगे, और मेरी प्रार्थना है कि आप चलें। आप चलेंगे तो ये वाकई ही आंदोलन एक सही मुकाम तक पहुंचेगा। सपोर्ट के लिए नो टू नॉइस कर अपना एक वीडियो मैसेज नो टू नॉइस कर टैग कर नो टू नॉइस टैग करें और अपनी फेसबुक पर अपडेट करें, क्योंकि हमें लगता है कि आज सोशल मीडिया की ताकत कम नहीं हाकी जा सकती। ट्विटर से, फेसबुक से आप जुड़ें, और उम्मीद करता हूं कि इस मैसेज को और इस संदेश को आप दूर तक पहुंचाएंगे, क्योंकि ये मेरा नहीं है, आपका है। नमस्कार, प्रणाम और सत श्री अकाल। आप मुझसे ट्विटर पर भी जुड़ सकते हैं, फेसबुक पर भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। नमस्कार।